الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين جتنی محبتوں سے عقیدتوں سے آپ سب لوگ ماشاءاللہ تشریف لائے ہیں اب ان سب کو جمع فرمائیے اور اصل منبع و محور اصل مرکز اور اصل ذات اقدس کی طرف متوجہ ہو کر اپنی عملی حاضری کا ثبوت پیش کیجئے اور اپنے محبوب آقا کائنات کے داتا نبیوں کے سردار رب کے دلدار حضور نبی محترم نبی مکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ طیبہ طاہرہ میں درود و سلام پیش کیجیے. معراج کے دولہا کی سوئے عرش تیاری ہے. معراج کے دولہا کی سوئے عرش تیاری ہے. باراتی جو نوری ہیں تو نوری ہی سواری ہے. باراتی جو نوری ہیں تو نوری ہی سواری ہے. وہ حریم قدس میں بھی بھولے نہ غلاموں کو. یہ اپنے آقا کی محبت کا اندازہ فرمائیے اور اس پہ قربان ہوئیے کہ ہمیں اللہ نے کیسا محبوب عطا کیا, کیسا نبی عطا فرمایا. اب ذرا انداز اور سین ملاحظہ کرنے کی کوشش کیجئے کہ وہ حریم قدس میں بھی. یہ حریم قدس کیا ہے پہلے اسے سمجھیں کہ یہ اللہ کا وہ دربار ہے جہاں آپ کو وہ حاضری نصیب ہوئی, وہ قربت خداوندی نصیب ہوئی جس کے لیے قرآن نے فرمایا قاب او سینی او ادنا. اللہ کی ذات کے ساتھ قاب او سین یا اس سے بھی زیادہ قرب محبوب کریم کو حاصل ہوا. یعنی ایک جو کمان ہوتی ہے, کمان کے جو دو کنارے ہوتے ہیں, ان دو کناروں سے بھی زیادہ قریب اللہ اور مصطفیٰ کی ذات ہے. اور وہاں پہنچ کر اس قرب خاص میں, اس خلوت خاص میں وہ کریم آقا اپنی امت کو یاد کر رہا ہے. اب اس کا بدلہ ہمارے پاس اگر ہم کمپیریزن کریں تو کوئی کمپیریزن بنتا ہی نہیں. ہم محبت کے کسی مقام پہ بھی چلے جائیں, انتہائی مقام بھی مل جائے, پھر بھی ہماری محبت, ہمارے درد, ہمارے ہجر, ہمارے عشق کا کوئی کمپیریزن نہیں بنتا. ہم اپنے نبی سے کتنی محبت کرتے ہیں, ہم کتنا یاد کرتے ہیں اپنے نبی کو, جبکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کا عالم کیا ہے. پیدا ہوتے ہیں تو ربی حبلی امتی, آپ اپنے گنبد پاک میں اپنی لحد مبارک میں جاتے ہیں اور صحابی کان لگا کے سنتے ہیں کہ لب مبارک کبھی بھی ہل رہی ہے تو آواز آتی ہے ربی حبلی امتی. اور جب اللہ کے قرب خاص میں جاتے ہیں تو وہاں پر بھی اپنے ساتھ اپنی امت کا ذکر فرماتے ہیں. تو اب سوچئے کہ اس نبی کے ساتھ ہمیں کتنا پیار کرنا چاہیے. تو شاعر کیا کہہ رہا ہے کہ وہ حریم قدس میں بھی بھولے نہ غلاموں کو, امت شہ والا کو دیکھو کتنی پیاری ہے. امت شہ والا کو دیکھو کتنی پیاری ہے کہ وہاں جا کر بھی اپنی امت کا ذکر اپنے رب کے حضور پیش کر رہی ہیں. اور آگے دیکھو عیب ہمارے ہیں, دیکھو
ऐब हमारे हैं और बख्शिश की फिक्र उनको, ऐब हमारे हैं बख्शिश की फिक्र उनको, सरकारी दो आलम की ये कैसी कमखारी है। उम्मत शहवाला को देखो कितनी प्यारी है, और खालिक ने शबे असला ये महबूब से फरमाया, खालिक ने शबे असला ये महबूब से फरमाया, ये जन्नत तेरी उम्मत की खातिर ही सवारी है, ये जन्नत तेरी उम्मत की खातिर ही सवारी है। कुरान अजीम में 15वां सिपारा शुरू करते हुए इरशाद फरमाया, सुभानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। पाक है वो ज़ात, सुभानल्लज़ी पाक है वो ज़ात, अस्रा बिअब्दिही जो रातों रात या रात के थोड़े से हिस्से में ले गई अपने बंदाए खास को, मिनल मस्जिदिल हरामी मस्जिद हराम से, खाना काबा से, इलल मस्जिदिल अक्सा मस्जिद अक्सा तक यानी बैतुल मुकद्दस तक। इस आयत करीमा में सिर्फ यहाँ से वहाँ के सफर का जिक्र किया गया, बाकी मुख्तलिफ आयात में वहाँ से आगे के सफर का जिक्र है। तो सामयात मुहतशम, इस आयत में अल्लाह पाक ने महबूब करीम अलैहिस्सलाम के उस खास मौजज़े का जिक्र फरमाया जिसको हम सब मेराज शरीफ कहते हैं। क्या कहते हैं? मेराज शरीफ। ये मेराज शरीफ इस रात में अल्लाह पाक ने आपको अता फरमाया, और ये क्या है? ये रसूलुल्लाह का मौजज़ा है कि अल्लाह तबारक तआला ने जो आप अलैहिस्सलाम को ये मकाम अता फरमाया और ये दौलत अता फरमाई मेराज शरीफ की, ये क्या है? ये आपका मौजज़ा है। और मौजज़ा भी कैसा और मौजज़ा होता क्या है, ये दो चीज़ें हमारे लिए ज़रूरी हैं कि हम इनको पहले अंडरस्टैंड कर लें। मौजज़ा याद रखिए कि उस चीज़ को या उस काम को कहते हैं जिसको देखकर बंदे की अकल आजीज आ जाए, बंदे की अकल में जो बात ना आ सके उसको कहते हैं मौजज़ा। एक काम मैं करूंगी जो आम असबाब के साथ किया जाता है, आप करेंगे, दूसरा तीसरा कोई भी करेगा, तो हमारी अकल तस्लीम कर लेगी कि हाँ भाई ऐसे हो सकता है, ऐसे हो सकता है, ये मौजज़ा नहीं है। एक काम आपके सामने किया जाए, आप सारी सोच सरफ कर दें, आपकी समझ में कुछ ना आए और आपकी अकल तस्लीम ही ना करे कि ऐसा नहीं हो सकता मगर वो हो गया, ऐसा नहीं हो सकता मगर वो हो गया। और किससे हुआ, किससे हुआ? अगर मुझसे हो जाए, आपसे हो जाए तो ये मौजज़ा नहीं है। किसी बद मजहब से हो जाए वो मौजज़ा नहीं है। मौजज़ा सिर्फ और सिर्फ नबी के हाथ से होता है, ये बात याद रखिए। और यहां पर मैं एक आपकी गलती की तस्हीह कर दूं, हमारे यहाँ बहुत से इलाकों में 10 बीवियों का मौजज़ा और हजरत फातिमा का मौजज़ा और इस तरीके से मौजज़े भी पढ़ाए जाते हैं, तो मैंने आपके सामने मौजज़ा डिफाइन कर दिया कि मौजज़ा किसे कहते हैं। मौजज़ा होता है सिर्फ नबी के हाथ से, और वो करवाता कौन है? वो अल्लाह करवाता है, ये अच्छी तरह समझ लीजिए, ये अकीदे की बात है। मौजज़ा कौन करवाता है? अल्लाह करवाता है। और किसके हाथ से करवाता है? नबी के हाथ से। जो नबी नहीं है उसके हाथ से बेशुमार ऐसी चीजें वाकई होती रहे, अगर तो वो अल्लाह का वली होगा तो वो उसके हाथ से ऐसा काम हुआ तो वो करामत बनेगी, और अगर कोई बद मजहब हुआ तो वो करामत भी नहीं होगी। शैतान भी ऐसे बहुत से काम बद मजहब उसे करवा लेता है जिसको लोग बहुत बड़ी बात और बड़ी करामत समझ के उस बंदे के पीछे लग जाते हैं। याद रखिए कि यही वो काम है जिससे हमारे अकीदे तबाह हो जाते हैं। तो ऐसी हजार चीजें हमें जिंदगी में लोगों से नजर आती रहे, हमें आंख उठाकर उनकी तरफ देखना भी नहीं चाहिए।
अल्लाह का वली है तो उसके हाथ से ऐसी बात होना है तो वो करामत है, अल्लाह का नबी है तो वो मौजज़ा है। तो अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया को अपने अपने जमानों में मौजज़े अता फरमाए हैं, मगर जब बारी आती है मेरे और आपके आका की, जब बारी आती है नबियों के सरदार की, जब बारी आती है अल्लाह के दीनदार की, तो फिर क्या होता है? दिए मौजज़े अंबिया को खुदा ने, दिए मौजज़े अंबिया को खुदा ने, हमारा नबी मौजज़ा बन के आया। आपके बाल मुबारक, आपके चश्मे मुबारक, आपके अबरू मुबारक, आपके दाल मुबारक, आपके नाखून मुबारक, आपकी उंगलियां मुबारक, सर से लेके पैर तक जिस जिस चीज को आप देखेंगे सब मौजज़ा ही मौजज़ा। बेशुमार मौजज़े अल्लाह पाक ने अपने नबी को अता फरमाए जो गिनती से बाहर है। मगर याद रखें, दो मौजज़े ऐसे हैं कायनात में कयामत तक जिनकी कोई नजीर नहीं होगी और फिर वो मौजज़े खत्म भी नहीं होंगे। वो दो मौजज़े क्या हैं? एक कुरान अजीम और दूसरा मेराज। ये दो मौजज़े जो अल्लाह पाक ने हमारे नबी को अता फरमाए, इनकी शान का अंदाजा मैंने कहा कि मैं मुख्तसर अर्ज करूंगी। इसमें से अभी हम बात कर रहे हैं मेराज शरीफ पर। मेराज शरीफ में अल्लाह ताला ने कुरान अजीम में हजूर ने खुद हदीस पाक में किसी जगह पे इरशाद नहीं फरमाया कि मैं गया, मुझे मेराज हुई, मैं वहां गया और मैंने यहां से सफर शुरू किया, वहां तक गया, वहां से गया तो फिर ऊपर गया। किसी जगह पर ये अल्फाज ये सीगा इस्तेमाल नहीं हुआ, जहां पर भी जिक्र हुआ। और सबसे बड़ा जिक्र जो यहाँ इस आयत करीमा में हुआ, उसमें रब करीम ने फरमाया सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। अब जरा मोहब्बत से तर्जुमा सुने, आपको इसकी समझ आ जाएगी कि इसके अंदर अजमत कितनी है। अल्लाह ने फरमाया पाक है वो जात, तुम जितने मर्जी इल्जाम लगाते रहो, तुम जितने मर्जी इनकार करते रहो, तुम जितना मर्जी मेरे नबी से इख्तिलाफ करते रहो, याद रखो कि जिस जात ने इस महबूब को मेराज करवाई वो पाक जात है। और जो जात पाक है, जो जात रब है, जो जात मालिक है, जो जात खालिक है, उस सुबहान ने क्या किया? अस्रा वो ले गया। आपके मोहल्ले में एक बंदा हो ना गरीब, सुबह उठ के आपसे कहे कि मैं पूरे महीने से गायब था, यहां नहीं था, मेरी आपसे मुलाकात नहीं। असल में मैं इस पूरे महीने में पूरी दुनिया के ममालिक की सैर करके आया हूं। तो आप उसे सर से पैरों तक देखेंगे, तुम सैर करके आए हो एक महीने में पूरी दुनिया की, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। ना तुम्हारे पास पैसा, ना तुम्हारा कोई वीजा, ना तुम्हारा कोई पासपोर्ट, हमने तो आज तक नहीं सुना कि तुम्हारे पास कोई इतनी सेविंग हो कि तुम इतना खर्च करके पूरी दुनिया में घूम के आ गए एक महीने में। आप हैरान हो गए ना, और मानने वाली बात नहीं है। वो बंदा कहेगा कि हाँ तुम्हारी बात तो ठीक है, मगर बात यह है कि मुझे सदरे पाकिस्तान अपने साथ ले गए थे और उन्होंने मुझे सारी दुनिया की सैर पूरे महीने में करवाई और सारे ममालिक में वो लेके गए। अब आप क्या करेंगे, मानेंगे कि नहीं मानेंगे? बोलिए ना, मानेंगे। आप कुछ तवज्जो तो करें ना, कोई रिस्पांस तो करें, मुझे पता चले कि मैं जिंदा लोगों से बात कर रही हूं। आप मानेंगे या नहीं मानेंगे? मानेंगे। क्यों? आपको पता चला कि जो सदर है, सदर के रिसोर्सेज हैं, उसके अंदर ये ताकत है, उसकी अप्रोच ये है कि वो ऐसा कर सकता है, लिहाजा आपका मुंह बंद हो गया। अब आप एतराज नहीं कर सकते। अगर वो खुद जाने का दावा करता तो आप हर जगह पे उसको झुटलाते कि ये बंदा झूठा है, ये ऐसा नहीं कर सकता। तो रब्बे करीम को पता था कि वो बदबख्त मुशरिकीन मक्का, वो कुफारे मक्का, वो मुनाफिकीन और आने वाली जो नस्लें होंगी उनमें बेशुमार लोग ऐसे होंगे जो मेरे नबी को झुटलाएंगे और कोई नहीं मानेगा कि रात के थोड़े से हिस्से में
जंजीर भी हिलती रही, बिस्तर भी रहा गर्म। एक पल में सरे अर्श गए, आए मोहम्मद, ये कोई नहीं मानेगा। तो मेरे रब ने आगाज इस बात से किया कि तुम्हारे इख्तिलाफात बिल्कुल दबे रह जाएंगे, तुम कुछ नहीं बोल सकोगे, इसलिए कि मेरा महबूब गया तो वो खुद नहीं गया। सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैला। रात के थोड़े से हिस्से में जो ले जाने वाली जात है वो तुम्हारे रब की जात है जो सुबहान है। तो फिर ऐसा हुआ ना, सुबह उठकर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को बताया तो अबू जहल भागा। उसने कहा ये तो बड़ा अच्छा मौका है लोगों को खराब करने का और इससे नबी से दूर करने का और इस्लाम से दूर करने का और बददिल करने का और बदजन करने का। और उसने टारगेट किसको किया? हजरत अबू बकर सिद्दीक को। कहा कि सबसे ज्यादा तो वो करीब है ना, वो बंदा पीछे नहीं हटता, किसी तरह से भी कमजोर नहीं होता, किसी तरह से भी इस्लाम को छोड़ता नहीं। तो सबसे पहले टारगेट लिया उसका और गया जाके हजरत अबू बकर सिद्दीक को मिला और कहने लगा कि भाई एक बात करनी है तुम्हारे साथ। कहा बोलो क्या बात है? कहा बात यह है कि अगर कोई शख्स ये कहे कि मैं रातों रात मक्का से निकलकर बैतुल मुकद्दस गया और फिर वापस भी आ गया, फिर आसमानों पर भी गया, फिर जन्नत दोजख भी देखी, फिर अर्श तक सैर करके वापस आया, तो इससे बड़ी तो झूठी बात हो सकती है? ऐसे बंदे के बारे में तुम क्या कहोगे? हजरत अबू बकर सिद्दीक के इश्क पर भी कुर्बान जाए। उन्होंने आगे से ये नहीं कहा कि भाई ये तो बहुत बड़ा झूठ है, इसको तो कोई नहीं मान सकता। उन्होंने कहा कि ये बताओ कहा किसने है, कि कहा किसने है? कहा वो जो तुम्हारा दोस्त है, वो जो तुम्हारा नबी है, ये वो कह रहा है। कहा अच्छा, अगर मेरे आका ने ये फरमाया है तो फिर इससे बड़ा सच कोई नहीं, फिर इससे बड़ा सच कोई नहीं। फिर इन लोगों ने साजिशों का जाल कहां तक फैलाया? फिर कैसर रूम के पास, रूम के बादशाह के पास जब अबू सुफयान अभी जब मुसलमान नहीं हुए आगाज है पहुंचे और अपनी जमात के साथ, तो कैसर रूम ने कहा कि अपने नबी के बारे में मुझे कुछ बातें बताओ ताकि मैं जान सकूं कि वो सच्चा नबी है या नहीं। अबू सुफियान खड़े होके कहते हैं कि मैं एक ही बात तुम्हें बताता हूं उस नबी की, तुम्हें मालूम हो जाएगा कि वो कितना बड़ा झूठ बोलता है। ईसाइयों का बादशाह था ना, जब खड़े हुए तो खड़े होके कहा कि ये जो मुसलमानों का नबी है ये कहता है माज अल्लाह कि मैं रातों रात थोड़े से वक्त में मक्का से चलकर बैतुल मुकद्दस आया और यहां आके मैंने नमाज पढ़ाई, तमाम अंबिया ने मेरे पीछे नमाज पढ़ी और ये फौरन वापस भी पहुंच गया, और इसके अलावा वो आसमानों में पता नहीं कहां कहां तक सैर करके आया। अब आप खुद सोच लो कि इससे बड़ी झूठी बात क्या हो सकती है। तो अज़ीज़ाते मोहतरम, जब साजिशों के जाल अल्लाह ताला कमजोर करता है ना, तो फिर कभी कोई कामयाब नहीं हो सकता। अल्लाह फरमाता है कि जब मैं किसी को बचाना चाहूं और सारी दुनिया मारना चाहे तो उसको मार नहीं सकती, और जब मैं किसी को मारना चाहूं सारी दुनिया बचाना चाहे तो बचा नहीं सकता। तो अज़ीज़ाते गिरामी कदर, जब वो शख्स अबू सुफियान वहां खड़े होकर कैसरे रूम के साथ की बात कर रहा है, तो कैसरे रूम की अपनी कौम का एक तहज्जुद गुजार, इंतहाई इबादत गुजार, बहुत ज़ईफ उल-उमर बंदा जो उसके दरबानों में उसके सर की तरफ पीछे खड़ा था, जब अबू सुफियान ने ये कहा कि ऐसा ऐसा ये मुसलमानों का नबी कहता है जिसे हम नहीं मानते, तो आप खुद फैसला कर लीजिए कि वो कितना बड़ा माज़ अल्लाह झूठा है। तो वो बंदा जो कैसरे रूम का दरबारी था, उसका जो बॉडी गार्ड जो पीछे खड़ा था, वो बोला, वो कहने लगा हाँ हाँ उस रात का मुझे पता है। सुभान अल्लाह, उसके घर से खिलाफ गवाही मिल रही है और सच्चाई की सदाकत का सर्टिफिकेट बादशाह के अपने दरबार से मिल रहा है। कहने लगा, जरा सोचिए, सुनिए जरा तवज्जो से, कहने लगा कि उस रात का मुझे पता है। बादशाह चौंक गया, कैसर रूम ने पलट कर देखा कि तुम्हें पता है?
तुम्हें कैसे पता है? ये तो मुसलमानों के नबी की बात है और मक्का की बात है, तुम तो यहाँ रूम में मेरे पास हो, तुम्हें इस बात का कैसे पता है? कहने लगा कि बादशाह सलामत, आपको पता है कि बैतुल मुकद्दस के इंतजाम और रात को उसको लॉक अप करने की मेरी ड्यूटी है, तो मैं हर रोज रात को बैतुल मुकद्दस के दरवाजे, उस मस्जिद के दरवाजे बंद करके सोता हूँ और पूरी लॉकअप करके निगरानी के साथ घर वापिस जाता हूँ। सारी रात सारा दिन जब मैं इबादत करता हूँ तो वहां होता हूँ, तो जिस रात की ये अबू सुफयान बात कर रहा है, उस रात में मैंने सारी विंडोज सारे डोर सब कुछ बंद किया, लेकिन एक जो मरकजी दरवाजा था, हम पूरी जमात के लोग थे वहां, सारा जोर लगाते थे, वो दरवाजा बंद नहीं होता, वो दरवाजा बंद नहीं होता था, हम आजीज आ गए, वो दरवाजा बंद नहीं हुआ और हम उस दरवाजे को खुला छोड़कर ये प्लान करके चले गए कि सुबह तरखान को बुलाएंगे और बुला के ये दरवाजा ठीक करवाएंगे। जब हमने वो रात छोड़ दिया, सुबह के वक्त जब हम आए तो यहाँ कोने में एक पत्थर, जो मशहूर पत्थर है जिसको सखरा कहा जाता है, हवा के अंदर जो मुअल्लक है वहां पे पत्थर, कहते हैं कि उस पत्थर के अंदर सुराख हुआ हुआ था और उस सुराख के साथ आसपास ये आसार नजर आ रहे थे कि यहाँ कोई जानवर बांधा गया है, और वे ये चीजें हमने सुबह जाके देखी और उस शख्स ने कैसर रूम को बताया कि बादशाह सलामत उस रात में अल्लाह ने सारे नबियों को इस नबी की इब्तिदा में यहाँ भेजा और सबने आके यहाँ नमाज अदा। अब इस नबी के लिए अल्लाह करीम मेराज के लिए जो भेज रहा है, सवारी भेज रहा है, वो बुर्राक है जो जन्नत से भेजा गया है, और वो बुर्राक आका अलैहिस्सलाम को लेकर कहां जाता है? बैतुल मुकद्दस तक, और वहां से आगे ऊपर जाने के लिए जमीन से पहले आसमान तक नूर की सीढ़ी रखी जाती है, वहां से आप वहां जाते हैं और फिर दूसरे तीसरे तमाम आसमानों का सफर करते हुए आप वहां तशरीफ ले जाते हैं। अब बात एक खूबसूरत ये है कि आपने सलाम के लिए जो बुर्राक लाया गया, वो बुर्राक है जो एक एक सेकंड के हिसाब से लाखों करोड़ों मील का सफर करता है, और वो सवारी बनाया गया आपकी, और उस सवारी पर आपको बैतुल मुकद्दस और फिर आगे नई चीज जो नूर की सीढ़ी लाई गई उसके जरिए से आसमानों पर और फिर आगे मुख्तलिफ मकामात पर सवारियां बदलती चली गई। मैं तफसील बयान करूंगी तो वो एक खुद ही लंबी तफसील हो जाएगी। तो मैंने कहा कि ये जो सवारियां लाई गई आप अलैहिस्सलाम के लिए, ये क्यों लाई गई? और नबी अलैहिस्सलाम की जो रफ्तार थी, क्या उसको बढ़ाने के लिए इन सवारियों की जरूरत थी, उस बुर्राक की जरूरत थी जिसके ऊपर बैठकर आप तशरीफ ले जाते? जबकि खुद नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अपनी रफ्तार का आलम यह है, सूरज की रफ्तार एक अपनी रफ्तार है, चांद की रफ्तार अपनी रफ्तार है, और बुर्राक की रफ्तार अपनी रफ्तार है, ये सेकंडों के हिसाब से करोड़ों मील की मसाफत तय करते हैं, मगर इधर मुस्तफा की अपनी रफ्तार का आलम क्या है? आप नमाज पढ़ाने के लिए खड़े हैं और खड़े हुए आपका दस्ते मुबारक बुलंद होता है, सहाबा इकराम अर्ज करते हैं नमाज के बाद, आका अजीब बात हमने नमाज में देखी कि नमाज के दौरान आपने हाथ बुलंद किया फिर नीचे कर लिया, ये क्या सीन था? मेरे आका ने इरशाद फरमाया कि सहाबा, मैं जब नमाज पढ़ा रहा था रब ने जन्नत मेरे सामने की, वहाँ के फलों के खोशे लटक रहे थे, मैंने हाथ बढ़ाया, सोचा कि खोशा तोड़कर तुम्हें खिला दूं, तुम्हें चखा दूं, फिर ख्याल आया कि ये जन्नत अल्लाह का राज है और वो उसी जहान में जाके अता की जाएगी, लिहाजा मैंने ये सोचकर हाथ नीचे कर दिया। ये ऑलरेडी रफ्तार मुस्तफा पर मौजूद है, फिर इस बुर्राक और इन तमाम सवारियों की क्या जरूरत थी? असल बात ये थी कि ये उनकी इल्तिजा थी रब्बे करीम की बारगाह में कि अल्लाह जब तू अपने महबूब को अपने दरबार में बुलाए तो हमारी खिदमत भी कबूल कर। अब सोचने की बात यह है, जरा समझिए, हम कितनी सी बात सुन लेते तो हमारे जहन में सिर्फ इतनी बात आती है कि हुजूर ने हाथ बढ़ाया और जन्नत तक हाथ चला गया, तो जन्नत कहाँ है? जन्नत कोई
दूसरी तीसरी मंजिल पे तो है नहीं है। अल्लाह तबारक ताला ने जन्नत को बनाया है सातों आसमानों के ऊपर, दरमियान में जो सात आसमान आए उसके बाद जन्नत आई। और नबी इस्लाम कहाँ खड़े हैं? मस्जिद नबी शरीफ में। आपने जब हाथ ऊपर किया तो सबसे पहले क्या आया? पहला आसमान। तवज्जो रखे, मोहब्बत से सुने जरा ये फिक्रा। उसके बाद क्या आया? बोले बोले। उसके बाद क्या आया? उसके बाद फिर उसके बाद, अब उसके बाद क्या है? तो नबी हाथ कहाँ बढ़ा रहे हैं? मस्जिद नबी में खड़े होके नबी हाथ उठा रहे हैं और जन्नत सातों आसमानों के ऊपर है और वहां से आप फल को देख के तोड़ने वाले हैं। तो आप जरा ये समझिए कि जो सात आसमान दरमियान में गुजरे, उन सातों आसमानों में जो सबसे पहला आसमान है ना, वो तय दर तय झाग का बना हुआ पहला आसमान है। हाथ उसके अंदर से गुजरा, मेरी तरफ देखिए, पहला आसमान तय दर तय झाग का, मेरे नबी का हाथ उस आसमान में से गुजरा। उसके बाद दूसरा आसमान संगे मरमर का, उस आसमान के अंदर से मेरे नबी का हाथ गुजरा। फिर तीसरा आसमान लोहे का, उसके अंदर से मेरे नबी का हाथ गुजरा। फिर चौथा आसमान तांबे का, फिर नबी का हाथ उससे गुजरा। फिर पांचवा आसमान चांदी का, फिर नबी का हाथ उससे गुजरा। फिर छठा आसमान सोने का, फिर नबी का हाथ उसमें से गुजरा। फिर सातवां आसमान सुर्ख याकूत का बना हुआ है, मेरे नबी का हाथ वहां से भी एक पल में गुजर कर जन्नत के बाहों तक जा रहा है। अब नबी को बुर्राक की या रफरफ की या फिर सीढ़ी जो नूर की है उसकी क्या जरूरत थी? पता चला कि ये सब उनकी इल्तिजा थी रब की बारगाह में कि हमें भी अपने नबी के सफर में इस्तेमाल कर लिया। और फिर हम जो सारा वाकया मेराज का सुनते हैं, 6 घंटे 7 घंटे 6 दिन भी सुनते रहे, कोई आलिम आपको ये नहीं बताएगा कि इस किस तरीके से नबी ऊपर गए थे तो जब नबी वापस आए तो फिर किन चीजों के जरिए वापस आए। कोई आलिम आपको ये बयान नहीं करेगा, किसी जगह पर ये दर्ज नहीं है कि नबी गए तो इन जराए के साथ, जब वापस आए तो कैसे आए। बस इतना पता चलेगा कि जंजीर भी हिलती रही, बिस्तर भी रहा गर्म, एक पल में सरे अर्श गए आए मोहम्मद। ये हमारे नबी की शान है, ये हमारे नबी का मकाम है। और इस शान से अल्लाह करीम ने जो मौजज़ा हमारे नबी को अता किया मेराज का, आप जो इसके अंदर से समझेंगे नबी का मेराज तो वो है, उसमें पल पल के ऊपर एक मुकम्मल बयान हो सकता है जो अल्लाह पाक ने आपको नेमतें अता फरमाई। लेकिन उन सब की जान और सबसे आला तरीन चीज क्या है कि जब नबी अलैहिस्सलाम वहां अल्लाह के हजूर में हाजिर होते हैं और वहां जाते हैं जब, तो हर कोई जाने वाला जब अपने महबूब के पास जाता है, किसी के पास मुलाकात के लिए जाता है, हम कहीं जाते हैं, हमारे पास कोई आता है, हजूर ने जो सिखाया खुद अपनी उम्मत को, वो क्या सिखाया? जब भी कहीं जाओ, जब भी किसी से मिलो, मुलाकात करो तो क्या कहो? क्या कहो? मेरी तरफ देख के जवाब दीजिए, क्या कहो? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जब नबी रब की दरबार में जा रहे हैं तो वहां ये नहीं कहना चाहिए था? अब नबी वहां जाके ये नहीं कह रहे, इसलिए कि अस्सलामु अलैकुम, ये जो सलाम है रब तो खुद सलाम है, रब के सिफाती नाम में या सलामो ये अल्लाह का नाम है, तो अल्लाह तबारक तआला के लिए सलामती का तोहफा तो नबी नहीं ले जा सकते थे। सलामती को रब की तरफ से सारी कायनात को मिलती है। हम जब कहते हैं अस्सलामु अलैकुम तो इसका मतलब है कि ऐ मिलने वाले, ऐ मेरे महबूब, तुझ पर रब की तरफ से सलामती हो, व रहमतुल्ला, तुझ पे अल्लाह की रहमतें हूँ, व बरकातुहू, तुम पे अल्लाह की बरकतें हूँ। हम तो अल्लाह की तरफ से ये सब देते हैं। तो अब नबी अल्लाह को जाके तो ये नहीं कह सकते थे, अल्लाह तो वहाँ खुद मौजूद था। तो फिर सुनिए वहाँ अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ऐ नबी तू मेरे पास मेरे हरीम नाज में आया है, मेरे कुर्बे खास में आया है, तो मेरे लिए तोहफा क्या लाया है? अल्लाह के महबूब गोया होते हैं,
और अर्ज करते हैं मौला अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। ये अत्तहियात क्या है? अत्तहियात का मतलब होता है वो सारी इबादतें जो हम जुबान से करते हैं, कलिमा, दरूद, इस्तिगफार, जो भी कलिमात हम जुबान से बोल के करते हैं, ये जुबानी और कौली इबादत को अत्तहियात कहते हैं। वस्सलावात, वस्सलावात का मतलब होता है जितनी बदन से हम इबादतें करते हैं, जैसे हज है, उम्रा है, नमाज है, ये सारी बातें हम जुबान के साथ करते हैं, रोजा है, तो नबी ने फरमाया अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु और वत्तय्यिबात। वत्तय्यिबात के अंदर माली इबादतें, हमारे सदके, हमारी ज़कातें और इस तरह से अल्लाह की राह में दिया हुआ माल जो है वो सब वत्तय्यिबात के अंदर आता है। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया या अल्लाह मैं तेरे लिए अत्तहियात वस्सलावात वत्तय्यिबात ये लेकर हाजिर हुआ हूं। तीन चीजें अल्लाह ताला के बारगाह में अल्लाह के नबी ने पेश की और जवाब में तीन चीजें रब्बे जुल जलाल ने इरशाद फरमाई, फरमाया अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहले सलाम कहा, फिर रहमत कहा, फिर बरकात कहा, फरमाया कि ऐ मेरे महबूब तीन चीजें तू मेरे दरबार में लाया है, तीन चीजें मैं तुझे ला रहा हूं। अब आगे दो रवायतें आती हैं कि या तो यहां अल्लाह के दरबार में फरिश्ते सुनकर बोले या फिर अल्लाह के नबी ने अपने उम्मत के सालेहीन को उन नेमतों में शामिल करते हुए फरमाया अस्सलामु अलैका व अला इबादिल्लाहिस्सालेहीन। ये जो खास गुफ्तगू थी, इस गुफ्तगू को अल्लाह पाक ने अपने महबूब की उम्मत की नमाज बना दी। अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर फ़राइज़ वाजिबात नाज़िल फरमाए, हमें उनका पाबंद किया, मगर अपने अपने वक्त पर, कभी मदीना में, कभी मक्का में, कभी बयाबानों में, कभी जंगलों में, कभी बाजारों में ये अहकाम नाजिल होते रहे, मगर जिस वक्त अल्लाह के महबूब मेराज के सफर में अल्लाह के दरबार में पहुंचते हैं तो अल्लाह ताला फरमाता है ऐ हबीब मैंने तुझे ये मेराज की दौलत अता फरमाई, तो उस जगह पर भी जब अल्लाह के नबी अपनी उम्मत को याद कर रहे हैं और उम्मत की बख्शिश मांग रहे हैं तो अल्लाह की बारगाह में अर्ज करते हैं कि मौला मेरे लिए तो ये एहसान अजीम हुआ, मेरी उम्मत के लिए क्या है? तो अल्लाह फरमाता है कि हबीब तुझे मैंने मेराज की ये दौलत अता फरमाई, तो तेरे सदके में तेरी उम्मत को भी मैं मेराज की दौलत अता करता हूँ। अर्ज की मौला वो कैसे होगी? फरमाया कि वो इस तरह होगी जब तू यहाँ से वापस जाएगा और मेरी बारगाह से ये तोहफा नमाज लेके जाएगा, पांच वक्त में जब तेरे उम्मती इस इत्तिबा में नमाज अदा करेंगे तो अस्सलातु मेराजुल मोमिनीन, वो नमाज आपकी उम्मत के लिए मेराज है। फिर कुरान अजीम में जा बजा सात बार नहीं, सत्तर बार नहीं, 700 से ज्यादा मरतबा अल्लाह ने मुख्तलिफ अंदाज में कुरान में नमाज का जिक्र किया और इतनी आला इबादत अता फरमाई, इस कदर दराजात उसके अंदर रखे कि फरमाया कि ये 50 नमाजें तेरी उम्मत के लिए हैं, मगर अल्लाह के महबूब ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के कहने के मुताबिक बार बार अल्लाह की बारगाह में वापस जाकर उन नमाजों को जब कम करवाया तो आखिर में कितनी रह गई? इसके अंदर नुक्ता क्या था? अल्लाह ने फरमाया कि पांच इसलिए रखी, हर मरतबा पांच कम कर दी, पांच कम कर दी, फिर पांच कम कर दी, फिर पांच कम कर दी, आखिर में पांच रह गई, तो फरमाया इसके अंदर राज ये है कि पांच इस वजह से रखी कि तेरी उम्र पांच पड़ेगी तो जो मेरे यहाँ 50 लिखा हुआ है मैं उसको मन जा अभी हसन अभी पला हूँ अशरु अंसारिहा के मुताबिक हर नमाज का 10 नमाजों के बराबर सवाब दूंगा, तेरी उम्र पांच पड़ेगी, शाम को जाके उनकी 50 नमाजों का सवाब दूंगा। तो अभी जाके गिरामी हजर, अब आप सोचिए कि उस नबी ने
इस माह मुबारक के अजीम तरीन सफर पर और अजीम तरीन मोजे के बाद हमारे लिए क्या पेश किया। क़यामत तक की उम्मत के लिए जो मेराज का तोहफा अदा किया उसका नाम नमाज। और वो पांच वक्त की नमाज हमें हर रोज 50 का सवाब दिलाती है। और जब हम अपने आप को अपने सरापों को सरापा अहमद मुज्तबा में गुम करके अल्लाह के हुजूर मुसल्ले पे खड़े होते हैं, पांच वक्त की नमाज उस जात में गुम होकर अदा करते हैं, तो दिन में पांच मरतबा अल्लाह हमें अपनी मेराज का तोहफा अदा करवाता है। लेकिन क्या हम उस तोहफे की कदर करते हैं? क्या हमने अपनी जिंदगी में कभी संजीदा होकर इस नमाज के बारे में सोचा कि हमें इस नमाज से क्या हासिल होता है और इसके बदले में अल्लाह ताला हमें क्या अता कर रहा है? ये मेराज की दौलत है और अगर हमें ये नसीब हो जाए अदा करना और हम पांच वक्त के नमाज का अहद कर लें और अपनी पिछली नमाजों को आज के बाद फिक्र के साथ कजा करना शुरू कर दें, तो खुदा की कसम अल्लाह ताला आपको सराफाए अहमद मुस्तफा में गुम कर देगा और उसका साया अता फरमा देगा। और एक आखिरी मोहब्बत की बात यह है कि अगर हम एक तसव्वुर अपने अंदर शामिल कर लें तो जिस वक्त हम पूरी नमाज पढ़ते हैं ना, और नमाज पढ़ के जब हम सलाम कहते हैं तो पूरी नमाज को जमा करें तो हमारे बदन की जो शक्ल बनती है वो अहमद बन जाती है। क्या बन जाती है? अहमद बन जाती है। अब इससे बड़ी अनायत क्या होगी कि आप दिन में पांच मरतबा अपने आप को अहमद की शक्ल में मोल्ड करते हैं। सुभानअल्लाह। जब आप खड़े होते हैं तो आप अहमद का अलिफ होते हैं। सुभानअल्लाह। जब आप खड़े होकर नमाज पढ़ते हैं, जितने नमाजी लोग हैं आज के बाद अपने इस तसव्वुर को मजबूत करें और जिन लोगों को आज तक तौफीक नहीं हुई आज हुजूर की मोहब्बत में ये फैसला करके जाए कि आज के बाद आपकी नमाज कज़ा नहीं होगी। जब हम खड़े होते हैं तो हम क्या बनते हैं? अलिफ बन जाते हैं। और जिस वक्त हम यूं हाथ रख के रुकू में जाते हैं तो अहमद की हे बन जाते हैं। और फिर सीधे होकर जब हम वापिस सजदे में जाते हैं तो फिर जो अरबी की मीम गोल होती है ना, गोल मीम, फिर हमारे बदन की शक्ल वो गोल मीम बन जाती है। और जिस वक्त हम अल्लाह की याद में यूं हाथ रख के सर ऐसे सीधा करके घुटने पीछे मोड़ के बैठते हैं तो हमारा जिस्म दाल बना होता है। सुभानअल्लाह। अब क्या बना? पूरी नमाज मुकम्मल हुई तो अहमद के सारे हरफ हमारे बदन से पूरे हो गए। तो पांच मरतबा अगर सारी चीजें छोड़कर सिर्फ इस तसव्वुर में ही आप नमाज पढ़ने लग जाए तो आप सोचिए आपको कितनी लज्जत नसीब हो। अल्लाह तबारक व तआला इस माह मुबारक के फैज़ो बरकात हमें नसीब फरमाए।